दोस्तों आज मैं फिर आप लोगों के लिए नए सेंटेंस लेके आया हूँ। सबसे पहला है घर पर रहो, इसको इंग्लिश में बोलेंगे बी एट होम। अगला है बाहर मत जाओ, इसको बोलेंगे डोंट गो आउट। अगला है दूरी रखो, इसको बोलेंगे कीप डिस्टेंस। अगला है अकेले रहो, बी अलोन। अगला है सावधान रहो, बी केयरफुल। अगला है मुझसे बात करो, टॉक टू मी। अगला है यह सच है, इट्स ट्रू। अगला है सच बताओ, टेल मी ट्रूथ। अगला है इसे अभी करो, डू इट नाउ। आंख मत मारो, डोंट विंक। मुद्दे पर आओ, कम टू पॉइंट। घूरो मत, डोंट स्टेयर। यह गैर कानूनी है, इट्स